गाइस, हमारे शरीर में कुछ ऐसी चीजें हैं जिन्हें काटने पे हमें बिल्कुल भी दर्द नहीं होता, जैसे कि बाल और नाखून। और हमारे पूरे शरीर में कहीं पर चोट या खरोच या फिर नाखून भी टूट जाए तो वह अपनी मरम्मत कर लेता है, यानी कि पहले जैसा हो जाता है। लेकिन हमारे शरीर में एक ऐसी चीज है जो अपनी मरम्मत नहीं कर पाता है, और वो है दांत। गाइस, दांत ही एक ऐसी चीज है जो अपनी मरम्मत नहीं कर पाता है। अगर वह बीच से टूट गया तो वो हमेशा हमेशा के लिए वैसा ही रह जाएगा। तो गाइस, यह फैक्ट आपको पहले से पता था? अगर पता था तो चैट सेक्शन में लिखकर हमें जरूर बताएगा।